गाइज हम आ चुके हैं अवाना चौराहा दिल्ली मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर। आज हम डिस्प्ले बदलाने आए हैं। फोल्डर चेंज कराना है। नाम आपको दिल्ली रिपेयरिंग मोबाइल फोल्डर बढ़िया वाला इसमें कितने तक का लग जाएगा? इसका बढ़िया वाला फोल्डर चेंज कराना है आपको 1,000 रुपये खर्चा आएगा। 1,000 और कुछ काम? उसमें क्या काम आपको गिफ्ट उसके साथ दिया जाएगा, एक आपको ब्लूटूथ दिया जाएगा। ब्लूटूथ बढ़िया कि बड़ा हल्का? और एक नहीं, एक बढ़िया ब्लूटूथ दिया ग्लास लगा के दिया जाएगा। एक अभी ऑफर चल रहा है इसमें। कब तक? ये आपको फरवरी तक है इसमें ऑफर। चला ठीक है, बढ़िया से बना कर देना, कोई कमी नहीं रहेगा। कितने फरवरी तक है? लास्ट डेट कितने फरवरी तक? एक महीने तो लास्ट डेट में इसको बढ़िया फोल्डर मिल जाएगा। आज 5 जनवरी से लेके 1 फरवरी तक। चला ठीक है। इसकी कोई गारंटी फोल्डर की? इसका आपको 3 महीने रहेगी। फोल्डर की कोई गारंटी? 3 महीने। और कुछ क्या है? लिखा है उन्होंने